अस्सलाम वालेकुम भाई। यहाँ पे डिजिटल क्लॉक पिक्सल एलडी मैंने पहले लगाई हुई थी, तकरीबन 10 माह चला है या 12 मंथ कर ले। तो उधर भी लाइटें लगी हुई थी, वो भी थोड़ी थोड़ी ना अंदर से एक आधी उसकी ख़राब है लाइट। और इसका ये एक लाइट ख़राब हो चुकी थी, ये वाली, ठीक है। और इस लाइट की वजह से आगे डाटा नहीं जा रहा था, चल नहीं रहा था। तो ये मैंने एक लाइट चेंज कर दी, वो दूसरी लाइटों से मैंने एक ये उतार लिए। और ये देखें ना, थोड़ा बता देता हूँ, यहाँ पे से डाटा आ रहा है इधर से, इस पॉइंट से ना इधर से आ रहा है और इधर से आउट हो रहा है। इस जहाँ पे ये कट है ना, कट के सामने बिल्कुल डाटा आउट हो रहा है, और यहाँ से डाटा आ रहा है इस पॉइंट से, यहाँ से डाटा भी आ रहा है, इस तरह चल रही, ठीक है। और ये कट है इसकी एलडी, मैंने दिखा देता हूँ, ये देख, इसलिए वो मैंने चेंज कर दी, तो बेहतरीन हो गया ये। तो ये ओके हो गया, डिजिटल क्लॉक चलने लग गया।